हाँ भाई, तो अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी से लाल वाले सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और साथ ही साथ घंटे का ऑप्शन भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। और हाँ, शर्म किस बात की, भाई का चैनल है। तो दोस्तों ये थी ऑल ओवर अनबॉक्सिंग इस डाटा केबल की। अगर आपको यार अनबॉक्सिंग पसंद है तो यार लाइक मारो। और दोस्तों आपको बता दूं कि ये डाटा केबल इतनी बेहतरीन है दोस्तों कि मेरा फ़ोन को जिस टाइमिंग में जो मेरी ओरिजिनल डाटा केबल चार्ज करती थी उसी टाइमिंग से चार्ज करती है। पर दोस्तों काफ़ी केस मैंने देखा कि जब बंदे नई डाटा केबल लेते तो दोस्तों उसको वो स्पीड नहीं मिल पाती जो स्पीड से उसकी ओरिजिनल डाटा केबल चार्ज करती है। पर दोस्तों ये डाटा केबल उस स्पीड पे ही चार्ज होता है मेरा फ़ोन। दोस्तों काफ़ी बेहतरीन डाटा केबल है। इसकी बिल्ड क्वालिटी कहूँगा दोस्तों एक नंबर की है। इसको जितना भी खींच लो, तोड़ लो, मोड़ लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा दोस्तों इसमें। और दोस्तों ब्रेडेड केबल है, आपकी ना उलझेगी ना कोई दिक्कत आएगी आपको इसके अंदर। दोस्तों ख़रीद लेना ज़रूर से ज़रूर। अगर आपके पास माइक्रो यूएसबी पोर्ट है तो आप ये डाटा केबल आपके लिए बेस्ट रहेगी। अगर आपकी ओरिजिनल डाटा केबल ख़राब हो गई तो आप ये डाटा केबल ज़रूर से ज़रूर खींचे दोस्तों, क्योंकि मैं अपनी इतनी बार मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि दोस्तों एक नंबर की डाटा केबल है। जिस प्राइस रेंज में मैंने इसे खरीदा 129 रुपये में, उसमें ये एक नंबर है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।